ये तो हमारी छोटी गुड़िया वाह ट्रैक्टर में बैठ के कहाँ जा रही है। देखो बहुत अच्छा ट्रैक्टर है। अरे वाह इसमें तो ईंट लोडिंग भी है। वाह ये देखो बच्चों इसमें तो ईंट लोडिंग भी है। वाह चलो गुड़िया आप चलते बनो, चलते चलो चलो। बम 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 बम। वाह वेरी नाइस। चलो चलो पीछे लो पीछे लो। बम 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 बम। वाह वेरी नाइस। ये तो कितना अच्छा है। चलो गुड़िया आप नीचे उतर जाओ। वाह आप यहाँ पर रहो। वेरी नाइस। हाँ अब आप पढ़ाई करो। आप देखो बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो। वेरी नाइस। वाह ये देखो बच्चों इसका कितना अच्छा सा घर है। वाह देखो कितना सुंदर प्यारा घर है। जंगल में लोग घर बनाए हैं। देखो कितना अच्छा सा फूल है। वाह वेरी नाइस। वाह ये ट्रैक्टर से चलो ट्रैक्टर वाला को हम यहाँ पर साइड में रख देते हैं। वाह वेरी नाइस। और हम सारे ईंट को नीचे गिरा देते हैं। वाह नीचे उतरो नीचे उतरो। चलो आप वाह नीचे उतरो। वेरी नाइस। वाह वाह ये देखो सारे ईंट को हम नीचे गिरा दिए। वेरी नाइस। अरे ये क्या, ये तो ट्रैक्टर तो टूट गया। ये वो ट्रैक्टर तो टूट गया। ये देखो गुड़िया रानी कितनी रो रही है। चलो गुड़िया रानी आप फिर से ट्रैक्टर में वापस आ जाओ। वाह वेरी नाइस। वाह बच्चों वीडियो को देखते रहो, आज के वीडियो में बहुत मज़ा आने वाला है। अरे वाह ये क्या, ये तो बहुत अच्छा सुंदर ट्रेन है। देखो इसकी आंखें भी है। ले अरे ये क्या, ये तो इसके ऊपर लिली की मम्मी भी बैठी है। पों वो देखो बच्चों ट्रेन चलते हुए आ रहा है। पों अरे वाह वेरी नाइस। ट्रेन तो बहुत अच्छे से चल रहा है। ये देखो इसकी मम्मी है। आप नीचे उतरो, चलो इसको नीचे उतारो। वाह आप भी यहाँ पास आ जाओ। वेरी नाइस। देखो कितना अच्छा लग रहा है। और ट्रेन आप ये पीछे थोड़ा चले जाओ। वाह वेरी नाइस। ऊनू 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 ये देखो बच्चों ये तो बाबू है। ये हमारा छोटा बाबू है। ये मोटू है और इसका भाई छोटू पता नहीं कहाँ है। अरे ये क्या, इसको तो जानवरों ने, ये देखो बच्चों जेसीबी की गाड़ी में, ये देखो कितना सुंदर जेसीबी का गाड़ी है। और ये जेसीबी की गाड़ी में इस जानवर ने, इस शेर ने ये हमारे मोंटू को अलग कर दिया है। ये देखो हमारा ये मोटू है। ओ नो एक और जंगली जानवर आया हुआ है बच्चों। ये देखो वो कितना खतरनाक जंगली है। ये पहला जानवर, ये दूसरा जानवर। कितना खतरनाक जानवर है बच्चों। ओ लगता है इसका शरीर कहाँ है, बाबी का शरीर कहाँ है। अरे बाबू का बॉडी तो यहाँ है। हमारा मोंटू बाबू का बाबू तो यहाँ है। अरे ये क्या, एक और जानवर आया हुआ है। ओ नो एक और जानवर आया हुआ है। ये देखो बच्चों ये खतरनाक शेर आया हुआ है। ये बहुत सुंदर ट्रैक्टर है। बहुत सुंदर ट्रैक्टर में ये देखो शेर बैठा हुआ है। ये देखो खतरनाक जानवर आया हुआ है। ओ नो एक और जानवर है। ये देखो बच्चों, ये देखो एक और खतरनाक जानवर आया हुआ है। मोंटू के बॉडी को दोनों तरफ से जानवरों ने घेरा हुआ है। ये पहला जानवर और ये दूसरा जानवर। ये देखो बच्चों कितना खतरनाक घिरे हुए हैं। इन लोग जेसीबी में बैठ के आए हैं। ये तो बड़ी वाली जेसीबी में बैठ के आया है और ये ट्रैक्टर में बैठ के आया है। ट्रैक्टर में इसको लेके जा रहा है बच्चों देखो। और इसके मुंडी को ये देखो, ये दोनों जानवर ये बचाए हुए हैं। अंकल अंकल मुझे बचाओ ना, अंकल मुझे बचाओ ना, ये जानवर मुझे लेके चले जाएंगे, अंकल मुझे बचाओ ना। हाँ हाँ बच्चों हम बचाते हैं। चलो हमें बच्चों इसको बचाना होगा। ये जानवर देखो कितने खतरनाक जानवर इसको लेके जा रहे हैं। चलो हमें बचाना होगा, हमें किसी की हेल्प लेना होगा। चलो हम किसी से हेल्प मांगते हैं। ला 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 ला। ओ स्पाइडरमैन भैया, स्पाइडरमैन भैया हमारी सुनो ना। अरे ये देखो स्पाइडरमैन है। ये देखो कितना सुंदर स्पाइडरमैन है। वाह स्पाइडरमैन के हाथों में ढोल है। स्पाइडरमैन दादा हमें आप बंदूक दिला दो ना। हाँ ठीक है, मैं एक दुकानदार को जानता हूँ, उस दुकानदार के पास जाओ और बंदूक खरीद लो। मैं अभी शादी में जा रहा हूँ। देखो 6 बज गया है। अरे हाँ बच्चों सच में इसकी घड़ी में देखो 6 बज गया है। वाह वेरी नाइस। ये देखो बच्चों ये बहुत सुंदर गाड़ी है। ये तो गाड़ी में स्पाइडरमैन दादा जा रहे हैं। हाँ ठीक है स्पाइडरमैन दादा, हम बंदूक ला के हम आपको वापस कर देंगे। चलो दुकानदार के पास चलते हैं बच्चों। वाह ये रहा कितना सुंदर बंदूक। ये देखो कितना अच्छा बंदूक है। वाह ये देखो इसका गोलियां भी हैं, 1 2 3 4 5 6 गोली है बच्चों। वाह बच्चों ये देखो ये कितना सुंदर बंदूक है। इससे हम उन जानवरों को, शेर लोग को मार देंगे। ये सारे गोली इसमें डाल देंगे। लेकिन इसका दुकानदार कहाँ है। अरे वाह ये रहा इसका दुकानदार, तो वो रहा। वाह कितना सुंदर खिलौना भी है। दुकानदार वाले अंकल हमें दे दो ना इन सारे बंदूकों को। ये सारे बंदूकों को हमें दे दो ना, इसके बदले में हम आपको पैसे देंगे। हमें मोटू को बचाना होगा। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, आप ले जाओ, मुझे पैसे दे दो और पैसे दे दो और मोटू को बचा के वापस कर दो बंदूक। ठीक है अंकल, हम आपके लिए इसके पैसे दे के बाद में खरीद लेंगे। पहले इस दोनों को लेके चलते हैं, हमें मोटू को बचाना होगा, जानवरों ने घेर लिया है। चलो बच्चों हमें बंदूक को लेके चलना होगा। चलो चलो हमें बंदूक को लेके चलना होगा। इसमें गोलियां डालते हैं। ये देखो बच्चों ये जानवर लोग घेरे हुए हैं। ये देखो बच्चों ये जानवर हैं घेरे हुए हैं, हम इनको मारना होगा। चलो इस बंदूक से हम इनको मारते हैं। वाह वेरी नाइस। चलो इनसे मारते हैं।
या वाह देखिए, ये देखो बच्चों, ये शेर मर गया। वाह वेरी नाइस, आप बहुत अच्छे बंदूक हो। इधर भी मारो, इधर भी मारो, चलो मारो मारो, चलो मारो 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 मारो, इसको भी मारो, इस बंदूक से मारो। वाह बहुत सुंदर बंदूक है बंदूक वाले भैया, ये बहुत अच्छा बंदूक है। हम इस बंदूक को भी और लेके चलते हैं। चलो और इससे जानवरों को मार देंगे, चलो सारे जानवरों को। वाह ये जानवरों को मारो या वाह, जेसीबी में जो जानवर बैठा था वो मर गया है। वेरी नाइस, चलो हम इसको मारते हैं या वेरी नाइस, आप बहुत अच्छे बंदूक हो। ये ले, चलो बंदूक वाले भैया को वापस कर देते हैं। थैंक यू बंदूक वाले भैया, वाह वेरी नाइस। ओके कोई बात नहीं, ये तो मेरा फर्ज था, दो मेरे पैसे। ठीक है हम आपको पैसे देंगे, पहले बाबू को जोड़ लेते हैं। चलो हम पहले बाबू को जोड़ते हैं। अरे बाबू देखो ये रो रहा है बाबू। कोई मुझे जोड़ दो ना अंकल, कोई मुझे जोड़ दो ना। ओके बेटा हम आपको जोड़ देंगे। चलो बाबू को सीधा करो, चलो बाबू आप सीधा हो जाओ, सीधा हो जाओ। वाह वेरी नाइस, ये बाबू के मुंडी को जोड़ते हैं। चलो वाह बाबू आप मुंडी को जोड़ देते हैं। वाह वेरी नाइस, देखो कितना सुंदर बाबू जोड़ गया है। वाह वेरी नाइस, देखो कितना सुंदर बाबू जुड़ गया है। वेरी नाइस। अरे ये क्या, ये तो बच्चे लोग रो रहे हैं, देखो बच्चे लोग रो रहे हैं। अरे क्या हो गया है बच्चों को, लगता है पूछना पड़ेगा। बच्चे लोग इधर देखो, इधर इधर इधर, क्यों रो रहे हो बच्चों, क्यों रो रहे हो? हमें खिलौना चाहिए। हाँ खिलौना चाहिए। क्या आपका खिलौना कहाँ चोरी हो गया है क्या? हाँ। अरे वो चोर लोगों को बहुत मारेंगे हम, आपके खिलौनों को लोगों ने चोरी कर लिया है। ये देखो तीन तीन बच्चे हैं बच्चों। वाह वेरी नाइस, वाह बच्चों वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। आज के वीडियो में बहुत मजा आने वाला है। आपके पास कौन सा खिलौना है? अरे वाह ये कितना अच्छा है, कितना बढ़िया है, वेरी नाइस। और वो क्या है हाथ में? अरे वाह ये तो दो दो खिलौना वाला है। वेरी नाइस बच्चों, शाबाश शाबाश शाबाश, वेरी नाइस। अरे वाह आपके हाथों में क्या है? वो उसके अंदर, ये तो बड़ा ट्रक है। और उसके अंदर क्या है? उसके अंदर क्या है जरा दिखाओ तो। वो छोटा छोटा गाड़ी है क्या? हाँ दिखाओ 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 खोल के। अरे वाह ये तो बहुत सुंदर गाड़ी है। वेरी नाइस वेरी नाइस, कितना सुंदर गाड़ी है। वाह कितना सुंदर ट्रक है, देखो बच्चे लोग खेल रहे हैं। वेरी नाइस। और ये क्या है आपके हाथों में? अरे ये तो झुन झुन से मारता है, बजाओ जोर जोर से बजाओ इसको। वेरी नाइस, ये तो बहुत तगड़ा खिलौना है। वाह वेरी नाइस। बच्चों वो खिलौने को वहाँ पर रख दो और खिलौना हम आपके लिए लेने जाएंगे। और ये वो ट्रक को वहाँ पर रख दो। अरे वाह वेरी नाइस। और ये दोनों को गाड़ी को वहाँ पर रख दो। वेरी नाइस बच्चों, वेरी नाइस, शाबाश आप बहुत ज़बरदस्त खेल रहे हो। अरे ये किसका ट्रैक्टर है बच्चों? ये तो बहुत सुंदर ट्रैक्टर है। चलो ट्रैक्टर को इसके ऊपर में चढ़ा दो जी। वाह वेरी नाइस वेरी नाइस वेरी नाइस। धीरे धीरे से चढ़ाओ ना जी, आप बहुत स्पीड में चढ़ाते हो जी। वाह ये देखो कितना अच्छा ट्रैक्टर है। चलो इसको हम जेसीबी में लोड करते हैं। वाह चलो इसके ऊपर हम जेसीबी से लोड करते हैं। वाह चलो चलो रेत लगाओ धीरे धीरे से। वाह वेरी नाइस, चलो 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 उसमें लोड करो, वो लोड करो। वेरी नाइस, वाह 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 वाह, और करो। वाह वेरी नाइस वेरी नाइस वेरी नाइस। बच्चों वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। देखो कितने अच्छे से बच्चे लोग खेल रहे हैं। वाह बच्चे लोग आप खेल रहे हैं, वाह कितने अच्छे से खेल रहे हैं। चलो चलो लोड करो लोड करो लोड करो लोड करो लोड करो गुड़िया रानी। वाह देखो कितना अच्छे से। वाह वेरी नाइस, शाबाश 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 शाबाश, और वेरी नाइस। लोड करो लोड करो लोड करो। अरे वाह ये कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। वेरी नाइस, चलो वेरी नाइस। वाह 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 वाह, इधर आ जाओ, आप इधर आ जाओ। अरे गुड़िया रानी आप किससे खेल रहे हो? वो तो जेसीबी है। अच्छा वहाँ पर कुछ है? वाह ये क्या है आपके हाथों में? जेसीबी। वाह बच्चों आज ये जेसीबी से खुदाई करेगी, लगता है इसके यहाँ पर कुछ है, खोदेगी। चलो खोद के धीरे धीरे खोद के निकालो, धीरे धीरे निकालो ना जी, जल्दी जल्दी काहे कर रहे हो जी। वाह क्या निकला? वाह ये देखो कितना सुंदर जानवर निकला, ये तो बहुत अच्छा है। बच्चे मैं बहुत अच्छा जानवर हूँ, मैं दफन हो गया था, मैं यहाँ आ रहा हूँ। अरे वाह वेरी नाइस, ये तो बहुत अच्छा सा है। और खोदो, क्या निकलता है?
वाह, एक और जानवर, वेरी नाइस। ये कहाँ जा रहा है? चलो इसको अपने भाई के पास लेके जाओ। ये नो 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 नो, अपने भाई के पास लेके जाओ उसको। वाह, ये